ये देखिए, ये हमारे पास एक लॉक है ब्रास का। तो आज हम इसको खोलेंगे भी और इसकी चाबी भी लगाएंगे। ये देखें, एक हमारे पास चाबी भी है लेकिन लग नहीं रही। ये देखें, बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन लॉक है, ब्रास का है। तो भी हम इसको खोलेंगे, खोल के इसकी चाबी नहीं लगाएंगे, इसकी चाबी की ये सेटिंग करेंगे। ये देखें, ये हम ऊपर से पतरी इसकी उतार ली है। अब हम इसके लीवर निकालेंगे। लीवर भी इसके रुके हुए हैं, तो इसके अंदर ऑयल वगैरह डालेंगे। ये हम इसके अंदर ऑयल डाल रहे हैं। ये देखें, अगर हम इसकी लीवर निकाल लें तो फिर भी ये लॉक भी खुल जाएगा और लॉक को कुछ भी नहीं होगा, दोबारा रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, तो अभी इसके अंदर वो लीवर है वो भी निकालेंगे। ये देखें, ये इसके अंदर हमने ऑयल वगैरह डाला है और ये बाहर आ गया लॉक, सारे लीवर बाहर निकल गए। अब हम इस चाबी के साथ इसकी सेटिंग करेंगे। ठीक है, तो ये देखिए, एक लीवर चल गया हमारा। अब हम दूसरा चलाएंगे। दूसरा भी चल गया, तो हम एक और चलाएंगे। तीन लीवर चल गए हमारे। ये देखिए, हमारे 4 लीवर ओके हो गए हैं। ठीक है, एक लीवर और चलाएंगे हम। ये देखें, हमारा लॉक बिल्कुल ओके हो गया। इसको और पट्टी जो तारी थी हम वो लगाएंगे।
ये देखें हमारी चाबी बिल्कुल ओके होगी। लॉक हमारा ज़बरदस्त हो गया। ओके।